आज की इस वीडियो में बात करेंगे कार्बोप्लक सहायक पूर्वी चंपारण जिले के लिए। तो फिर क्या है जानकारी, इस वीडियो को पूरा देखिए, सारी जानकारी इस वीडियो में है। तो चलिए आइए जान लेते हैं। उससे पहले मैं आप लोग को बता दूं, यहाँ पे हम लोग थैंक्स बोलना चाहेंगे पुष्पेंद्र जी का, क्योंकि दोस्तों उन्होंने जो पूरा यहाँ पे जानकारी दिया है। और दोस्तों उन्होंने जो है पूर्वी चंपारण जिले के लिए टाइपिंग टेस्ट के लिए गए थे। ठीक है, आइए क्या जानकारी दिए हैं हम लोग जान लेते हैं। तो सबसे फर्स्ट में नंबर पर जानकारी दिया हुआ है कि पूर्वी चंपारण में 3 मिनट का हिंदी और दोस्तों 3 मिनट का इंग्लिश टाइपिंग लिया जा रहा है। ठीक है, 3-3 मिनट का। उसके बाद बताया जा रहा है कि हिंदी जो टाइपिंग है आप लोग का कुर्ती देव 10 एक फॉन्ट है, उसकी जो है माध्यम से लिया जा रहा है। और जो इंग्लिश का जो है आप लोग का जो जर्नल लिया जा रहा है, सिंपल लिया जा रहा है। ठीक है, और उन्होंने यहाँ पर बता रखा है कि पूर्वी चंपारण का जो टाइपिंग में गजब का सिस्टम है भाई। जो 20 का स्पीड कर रहा है वो, उसको भी दोस्तों जो 40 नंबर दिया जा रहा है, और जो 27 का उसको भी 40 नंबर दिया जा रहा है। हमें लगता है कि एक्यूरेसी पर जो नंबर मिल रहा है, ध्यान से करना दोस्तों। चलिए आगे जानते हैं क्या बता रहा है। और उन्होंने यहाँ पे बताया कि पूर्वी चंपारण का जहाँ तक सवाल है भाई, आप लोग का जो टाइपिंग में एक्यूरेसी पर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, गलत कम कीजिए, नंबर अपने आप अच्छा आएगा। मेरा हिंदी में 27 था और इंग्लिश में 24 था, लेकिन मार्क्स जो नीचे शो करता है वो 40 है। पता नहीं किस हिसाब से मार्क्स दे रहा था। मेरा एक दोस्त का था, उसका जो 16 का स्पीड था, उसका भी मार्क्स 40 मार्क्स ही आया है, क्योंकि वो बहुत कम गलत किया है। अब मैं आप लोग को बता दूं दोस्तों, इन्होंने यहाँ पे पूरी जानकारी दे दी, क्योंकि इन्होंने जो गए थे एग्ज़ाम देने टाइपिंग टेस्ट का। अब मैं आप लोग को बताना चाहूँगा दोस्तों, आप लोग जो एक्यूरेसी पे ज़्यादा ध्यान दीजिए। जितना शुद्ध कर पाएंगे, शुद्ध वर्ड लिख पाएंगे, उतना ज़्यादा आप लोग के लिए बेटर रहेगा। आप दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे, यदि आप लोग को वीडियो यूज़फुल लगा, अच्छा लगा, तो आप लोग लाइक कीजिए। और जो जाके आप लोग जो है पुष्पेंद्र जी को जाके थैंक्स कीजिए, क्योंकि उन्होंने जो पूरा यहाँ पे जानकारी दी है। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।